السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله أحمده وأستعينه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم قال الله سبحانه وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة فقال النبي صلى الله عليه وسلم من حفظ سنتي أكرمه الله تعالى بأربع خصال المحبة في قلوب البرارة والهيبة في قلوب الفجارة والسعة في الرزق والثقة في الدين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم بزرگ دوستو عزیزینی بھائیو اللہ پاک نے مجھے اور آپ کو دنیا میں زندگی دی ہے یہ زندگی ہم سب کا بہت بڑا سرمایہ ہے اور اللہ کی قسم ہم سب اپنے سرمایہ کے ساتھ ہم نے بڑی بے وفائی کی اور ہم نے اپنے سرمایہ کی بڑی ناقدری کی ہے زندگی کا ایک بڑا حصہ ہم نے اللہ کی زمین پر گزار دیا باقی کتنا ہے کوئی بھی نہیں بتا سکتا جو زندگی چلی گئی وہ چلی گئی یہ لوٹ کے نہیں آ سکتی جو کر لیا وہ بے کیا ہو نہیں سکتا ساری زندگی وہ جو ہو چکا ہے وہ ہو گیا اب توبہ پر اللہ پاک معاف تو کر دیں گے لیکن جو غفلت میں گناہوں میں وقت چلے گئے غفلت میں جو وقت چلے گئے وہ وقت ہمارے پاس لوٹ کر کبھی نہیں آ سکتا باقی زندگی کتنی ہے اللہ کے علاوہ کسی کو پتہ ہے اور ہم سب کی موت کا وقت اللہ نے طے کر دیا ہے روزانہ کتنے لوگ مر جاتے ہیں کتنے لوگ دنیا چھوڑ کر چلے جاتے ہیں ہر منٹ میں ہزاروں لوگ دنیا کو رخصت کہہ رہے ہوتے ہیں دنیا سے رخصت ہو رہے ہوتے ہیں اللہ کے مرنا کوئی بھی نہیں چاہتا کون چاہے گا کہ وہ مر جائے خوبصورت گھر بار کو چھوڑ کر بیوی کو چھوڑ کر بچوں کو چھوڑ کر گھروں کو چھوڑ کر دوست احباب کی مجلسوں کو چھوڑ کر کھانے پینے اور راحت آرام کے نقشوں کو چھوڑ کر کون چاہے گا کہ مر جائے جا کر اس جگہ سو جائے جہاں پر رات میں اندھیرا ہوتا ہی ہے دن میں بھی اندھیرا ہوتا ہے مٹی کے گھر میں جا کر سو جائے کون چاہے گا کہ وہاں چلا جائے کوئی بھی نہیں چاہتا لیکن عجیب ہی اللہ پاک کی طرف سے فیصلے ہیں کہ ان راہوں سے ہر ایک کو گزرنا ہے کوئی اس سے بچنے والا نہیں ہر ایک پر موت حملہ کرے گی ہر ایک موت کے راستے سے دنیا سے جائے وہ کسی کو بھی نہیں چھوڑتی بڑے بڑے بادشاہوں کی گردنوں کو مروڑ کے رکھ دیا بڑے بڑے فاتحین موت کے سامنے آ گئے تو انہیں گھٹنے ٹیکنے پڑ گیا انہیں شکست کھانی پڑ گئی موت ایک ایسا پہلوان ہے جس نے آج تک دنیا میں کبھی شکست کا منہ نہیں دیکھا یہ قیامت کے دن وہ شکست کا منہ دیکھے گا کہ اللہ موت کو بھی موت دے دے گا موت بھی ختم ہو جائے گی قیامت کے دن ورنہ جب سے اللہ پاک نے اس کو بنایا اس نے کبھی شکست کا منہ نہیں دیکھا جب بھی زندگی کی موت سے ٹکر ہوئی تو موت کی جیت ہوئی یا زندگی کی ہار ہوئی اجل نے نہ کسرا ہی چھوڑا نہ دارا اسی سے سکندر سا فاتح بھی ہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سی دھارا پڑا رہ گیا سب یہیں ٹھاٹ سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے اور مکی ہو گئے لا مکان کیسے کیسے ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے بالا ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا ارے جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بونے
कभी गौर से भी ये देखा है तूने, जो मामूर थे वो महल अब हैं सोने, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। मौत ने कितने घरों को बिल्कुल वीरान कर दी, बिल्कुल वीरान कर दी, कितनी जिंदगियों को हमेशा के लिए खामोश कर दी। तो प्यारे भाइयों, मौत अल्लाह पाक का एक अजीब फैसला है जिसके सामने किसी की भी नहीं चलती। बड़े बड़े लोग मौत के सामने आके शिकस्त खा गए और दुनिया छोड़कर दुनिया से रुखसत हो गए। तो हर मरने वाला सारे दुनिया के इंसानों को यह पैगाम देता है कि दुनिया मिट जाने का घर है, फना हो जाने का घर है, ये छूट जाने का घर है। यहाँ अल्लाह पाक ने तुम्हें इम्तिहान के लिए भेजा है, यहाँ अल्लाह पाक ने तुम्हें आखिरत की तैयारी के लिए भेजा है कि तुम यहाँ कोशिशें करो, यहाँ मेहनतें करो, अपना यकीन बनाओ, अपना ईमान बनाओ, अपनी जिंदगियां बनाओ। असबाब तो सारे इधर ही रह जाएंगे, असबाब तो सारे इधर ही धरे के धरे रह जाएंगे, ईमान अमल बनाओ कि आखिरत में तुम्हारा अपना सरमाया बन सके, आखिरत में तुम्हारे काम आने का कुछ सरमाया तुम्हारे अपने पास में इकट्ठा हो सके। ये तो यकीनी बात है कि हम देखते हैं कि आदमी मरता है तो सारे असबाब इधर ही रह जाते, सारे वसाइल इधर ही रह जाते। कितने बड़े बड़े लोग दुनिया में आए, जब दुनिया से गए तो दुनिया से कुछ भी उनके साथ नहीं गया, सारे असबाब इधर ही रह गए, सारे वसाइल इधर ही रह गए। हुमायूं बहुत बड़ा बादशाह अपना हिंदुस्तान का, अकबर का बाप हुमायूं, कुछ सालों पहले मेरा उसकी कब्र पे जाना हुआ, दिल्ली में कब्र है हुमायूं बादशाह की, अल्लाह उसकी मगफरत फरमाए, जो खैर उनकी ज़िंदगी में अल्लाह उसको कबूल फरमाए। हमारे अपने लोग, हमारे अपने बादशाह हैं, उन्होंने इस मुल्क को भी बहुत कुछ दिया है और जो भी थे अच्छे ही थे हमारे लिए। तो खैर हुमायूं बादशाह उनकी कब्र पे जाना हुआ, सुबह सुबह का वक्त था, तो ऐसी दहशत और वहशत थी कब्र पर, तो एक शेर याद आया उसकी कब्र पर कि शश जहद में बज रहा था जिन का डंका एक दिन, आज उनकी कब्रों पे रहमत तो क्या वहशत बरसी। ये वो बादशाह है कश्मीर से कन्याकुमारी तक इसी का था, और क्या पाकिस्तान और क्या बांग्लादेश, वो सारा हिंदुस्तान सोने की चिड़िया जिसको कहा गया, इतने खजाने इसके पास जिसकी हद नहीं, इतना माल इसके पास जिसकी हद नहीं, इसकी जुबान से एक निकलने वाला बोल कश्मीर से कन्याकुमारी तक असर करता था, जिसके दाएं बाएं हजारों लाखों गुलाम और नौकर और फौज फाटे घुमा करते थे, आज हाल यह है कि कब्र में अकेला तन्हाई में पड़ा है और चमगादड़ों का कब्ज है और वहशत है, कोई चराग बत्ती करने वाला भी नहीं, बिल्कुल तन्हाई में पड़ा, सब कुछ प्यारे भाइयों खत्म हो गया। लेकिन जो ईमान अमल पास में रहा होगा उसका अपना आखिरत का सरमाया बन गया, वरना सारे असबाब इधर ही छूट गए, सारे वसाइल इधर ही छूट गए। तो एक दिन आएगा कि हम भी चले जाएंगे, अगर सारी जिंदगी सिर्फ दुनिया में लग गई, सारी जिंदगी हाय दुनिया हाय माल, ईसा पीर न मूसा पीर सबसे बड़ा पैसा पीर, अगर सारी जिंदगी इसी में चले गई तो मौत आने पर बंदा खून के आंसू रोएगा अल्लाह की बारगाह में, हाय मैंने क्या कर दिया, हाय मैंने कहां जिंदगी बर्बाद कर दी। हमने दुनिया में कोई ऐसा आदमी नहीं देखा कि अपने ही हाथ से अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मार रहा हो, लेकिन अगर बसीरत की निगाह से देखा जाए तो हर आदमी अपने साथ यही मामला कर रहा है, जिस शाख पे बैठा उसी को काटने की तैयारी में, अपने ही हाथों से अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहा है, अपनी जिंदगी जाए करके, अपनी जिंदगी बर्बाद करके। पता नहीं जिंदगी प्यारे भाइयों कितनी बाकी है, कितने सुबह देखने वाले शाम उनका मुकद्दर नहीं होता, शाम देखने वाले सुबह उनका मुकद्दर नहीं होता, कितने रात का अंधेरा देखने वाले अगला दिन उनका मुकद्दर नहीं होता, और कितने दिन देखने वाले अगली रात उनका अपना मुकद्दर नहीं होती। अक्सर कहता हूँ हमारा शहर बड़ा शहर है और अपना कब्रस्तान भी एशिया के बड़े कब्रस्तानों में है, और अक्सर लोग ये चाहते हैं भाई कब्र इधर ही बन जाए, बड़े कब्रिस्तान में जगह मिल जाए, और रोजाना तकरीबन 10 से 15 जनाजे बड़े कब्रिस्तान पहुंचते। तो आजकल कब्र खोदने वाले भी बड़े होशियार हैं, दिन में खोदना तो आसान काम है, रात में खोदना बड़ा मुश्किल काम है, तो दिन में 2-4 कब्रें एक्स्ट्रा खोद के रख देते हैं, और रोजाना रात में जैसे ही फोन आता है भाई कब्र तैयार है, कहाँ तैयार है, लाओ भाई जनाजा लेकर आ जाओ, ताकि रात में खोदने का मसला ना हो। तो बेला मुबालगा ये बात कही जा सकती है, रोजाना हमारे शहर में कितने लोग ऐसे होते हैं कि जिन्हें पता भी नहीं होता कि आज तो हमारी कब्र भी खोदी जा चुकी है, अल्लाह अकबर, हमारा कफन भी मार्केट में बिकने के लिए आ चुका है, हमारी कब्र में लगाई जाने वाली पटरियां वो दुकान पर आ चुकी हैं बिकने के लिए, और हमारे बदन को खाने वाले कीड़े कब्रिस्तान में रात की डिश का इंतजार कर रहे हैं कि पता नहीं कब हमारे डिश हमारे पास पहुंचेगी। तो बेला मुबालगा रोजाना होता है, 5 लोग ऐसे होते हैं, 5 से 6 आदमी के जिनकी कब्र भी रोजाना कब्र खोद के तैयार पड़ी होती, उन्हें पता नहीं होता कि हमें दुनिया से रुखसत होने के दिन आ चुके हैं, हमारी घड़ी आ चुकी है। बंदा तो
सालों की प्लानिंग कर रहा है, बंगले बन रहे हैं, तो वो इंजीनियर से पूछता है कि कितने साल चलेगा बंगला, कब तक ये मजबूत रहेगा। इंजीनियर साहब ने कहा कि 100 साल तो देखना ही नहीं पड़ेगा। उसने इधर 100 साल की बात कर दी और इधर तो घड़ी आ चुकी है, इधर तो रुखसती का दिन आ चुका है, चंद मिनट और चंद घंटे बाकी हैं, उसको पूरा करके बंदा मौत का शिकार हो जाएगा। रोजाना कितने लोग मर जाते हैं, कितने लोग दुनिया से चले जाते हैं। बिल्कुल इसी वक्त में हजारों आदमियों पर मौत हमला कर रही है, कितने हजारों लोग हैं जो डेड बॉडी होकर दुनिया में पड़े हुए हैं, और वो उनके मरने पर वो सारे घरों में लोग रो रहे हैं। कोई कह रहा है मेरा बाप चला गया, है मेरा बेटा चला गया, है मेरी बीवी चली गई, है मेरा शौहर चला गया, है मेरा लाल चला गया। कितने घरों में सफेद मातम बिछे हुए, कितनों को इस वक्त में गुस्ल मैयत दिए जा रहे हैं, जो अच्छे अच्छे बाथरूम में गुस्ल करते थे उनका आखिरी गुस्ल पट्टे पर हो रहा है। कितनों को इस वक्त कफन की चादरें पहनाई जा रही, जो अच्छे अच्छे हजारों मीटर के लिबास पहनते थे, हजारों रुपये मीटर वाले लिबास पहनते थे, उनका आखिरी लिबास 2 अनसिला कपड़े बगैर सिले हुए कफन और चादर में लपेट कर उन्हें कब्र के गड्ढे में डालने की तैयारियां। और कितनों के जनाजे तैयार हो गए, कितनों के जनाजे उनके अपने घरों से निकल रहे हैं। इसी वक्त में किसी पूरी दुनिया में किसी न किसी बादशाह का जनाजा उसके महल से निकल रहा होगा, किसी मालदार का जनाजा उसके बंगले से निकल रहा होगा, किसी ताजिर का जनाजा उसके फ्लैट से निकल रहा है, और किसी गरीब का जनाजा उसकी झोपड़ी से निकल रहा है। बादशाह बड़े तकब्बुर से कहता था मेरा ही महल है, और मालदार बड़े घमंड से कहता था मेरी कमाई का बंगला है, और ताजिर कहता था मेरी कोशिश और मेहनत का ये फ्लैट है, और गरीब बड़ी मस्कना से कहता था आज ये मेरी छोटी सी मेरी ही झोपड़ी है। आज इनकी जुबान के जुमलों को इन पर अल्लाह पाक ने झूठा साबित करके दिखा दिया कि बंदे दुनिया में तेरा कुछ भी नहीं है, अरे तेरे घरों से तेरे जनाजे उठ रहे हैं। आज इसके महल से इसका ही जनाजा अल्लाह ने निकाल दिया, आज इसके बंगले से इसका ही जनाजा निकल गया, आज इसकी झोपड़ी से इसका ही जनाजा निकल गया। कितने जनाजे इस वक्त कब्रिस्तान की तरफ जा रहे हैं, और हर उठने वाला जनाजा मुझे पैगाम दे रहा है, आपको पैगाम दे रहे हैं, अरे गाफिल इंसानों होश के नाखून ले लो, अरे अपनी जिंदगी संवार लो, अरे अपनी जिंदगी बना लो, अरे अपना दिल अल्लाह को दे दो, अरे अपना वजूद नबी की सुन्नतों से सजा लो, अरे अपनी जिंदगी अल्लाह उसके रसूल की मर्जियात पर लेकर आ जाओ। दुनिया धोखे का घर है, मच्छर का पर है, मिट जाने का जान है, फना हो जाने का जान है। वो सिकंदर ने कहा था जब मैं मर जाऊं मेरे हाथों को कफन से बाहर निकल देना, ताकि दुनिया वाले देखें कि दुनिया का फाते भी दुनिया से खाली हाथ जा रहा है। क्या लाया था सिकंदर, क्या ले गया, थे दोनों हाथ खाली निकले कफन के बाहर। इतना बड़ा दुनिया फतेह करने वाला बादशाह वो सारी दुनिया छोड़कर चला गया। तो कितनों के जनाजे कब्रिस्तान की तरफ जा रहे हैं, कितनों की इस वक्त में नमाज जनाजा पढ़ी जा रही, सारी जिंदगी अल्लाह अकबर की सदाएं उसके कानों में पड़ी थी। आज ये पैदा हुआ था, इसके कान में अल्लाह अकबर की सदाएं पड़ी थी, अजान दी गई थी, अब ये दुनिया से जा रहे हैं, आज लोग इसकी नमाज जनाजा पढ़ रहे हैं। कितनों की नमाज जनाजा अभी पढ़ी जा रही, कितनों को इस वक्त कब्र के गढ़े में उतारा जा रहा है, और पटरियां लगाई जा रही और मट्टियां डाली जा रही। मिन्हा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, इसी मट्टी से तुमको बनाया था, इस मट्टी में तुमको लौटा रहे हैं, और हम करीब इसी मट्टी से तुम्हें वापस उठा के दिखाएंगे। कितनों की कब्र पर इस वक्त मट्टियां डाल दी गईं, आज देखो तो सही क्या हुआ, जिनके लिबास में कभी धूल ना पड़ती थी आज मनोमन मट्टी की चादर ओढ़ के कब्र के गढ़े में पड़े, जिनके लिबास में कभी मक्खी ना बैठती थी आज उनके उसके बदन को कीड़ों ने खा लिया, उसकी जुबान में कीड़े पड़ गए, आंखों को कीड़ों ने खा लिया, जुबान को कीड़ों ने खा लिया, सारा वजूद कब्र के कीड़ों की गिजा बनता चला जा रहा है। मेरे प्यारे भाइयों, ये सारे हादसात एक दिन मेरे आपके साथ में भी होने हैं, ये सारे हादसात एक दिन मेरे आपके साथ में भी होने हैं। हमने उस दिन के लिए क्या तैयारी की है, आज खुद गुस्ल किया था, वो दिन याद करें कि जब लोग गुस्ल मैयत देंगे, आज खुद हम कपड़े पहन लिया अपने हाथ से, वो दिन याद करें लोग हमें कफन की चादरें पहनाएंगे, आज खुद अपने घरों से निकल कर आए हैं, वो दिन याद करें कि चार कंधों पर हमारा जनाजा उठाए और लोग हमारे जनाजे को उठाकर वो घर के बाहर निकाल रहे हैं, जिस बंगले के लिए जिस महल पर सारी जिंदगी लगाई और जिस पर अपना होने का घमंड भी हमें है, उस घर से हमारा जनाजा आज निकल रहा है। आज देखो तो सही, जनाजा कब्रिस्तान की तरफ जा रहा है,
चार कंधों पर उठा कर लोग कबर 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 की तरफ लेकर जा रहे हैं। आज तो नमाज नमाज पढ़ सकते हैं, उस दिन हमारी नमाज जनाजा होगी, कबर के गड्ढे में हमें भी उतारा जाएगा और कबर में डालने के बाद पटरियां लगाई जाएंगी, मट्टियां डाली जाएंगी, हम होंगे, हमारे अमल होंगे, वहां कोई पुरसा निहाल ना होगा। वैसे भी दुनिया बेवफाइयों का जहान है, मट्टी डालने के बाद आदमी अपने हाथ को झाड़ता, सभी करते हैं, फितरी चीज है, हाथ पर मट्टी लग गई तो आदमी ऐसे करेगा, मैं खुद भी करता हूँ, और जब भी करता हूँ मुझे एहसास होता है कि यार क्या बेवफाइयों का जान है दुनिया, हर आदमी यूं करता है। भैया तो जान तेरा अमल जाने, हमें तुझसे कोई वास्ता नहीं, हमें बहुत सारे काम दुनिया में और भी करने हैं, लोग हाथ हाथ झाड़ कर और भूल कर चले जाएंगे। और बेवफाइयों को दौर है, सगी औलाद को सगे बाप की कब्र भी याद नहीं होती कि मेरा बूढ़ा बाप किस मट्टी का हिस्सा बना पड़ा, मेरी बूढ़ी अम्मी किस मट्टी का हिस्सा बनी पड़ी है, बेवफाइयों का जहान है, कोई याद नहीं करता। मेरे प्यारे भाइयों, एक दिन आएगा ये घाटी से हम सबको गुजरना है, और मर के मर नहीं जाना, मरने के बाद हमेशा हमेशा का जान है, मरने के बाद हमेशा हमेशा की जिंदगी है, जो वहां कामयाब है हमेशा का कामयाब है, जो वहां पर नाकाम है हमेशा का नाकाम है। और उस जान की इज्जत और कामयाबी का रास्ता यह है कि दुनिया में अल्लाह उसकी रसूल की पसंद के बन जाए, अल्लाह उसकी रसूल की मर्जियात के बन जाए, अल्लाह के नबी की आशिक बन जाए, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम बन जाए, अपनी सारी जिंदगी अल्लाह उसके रसूल की मर्जियात में फना करके रख दे। मुसलमान वो है जो अल्लाह उसके रसूल की मानकर जिंदगी गुजरता है, मुसलसल मानता है, अपनी शादियों में भी पाबंद, अपनी मौत मैयत में पाबंद, अपने कारोबार में पाबंद, वो ये देखता है कि अल्लाह क्या चाहता है, अल्लाह का रसूल क्या चाहता है। और मुसलमान की अपनी चाहत होती है कि मुझे तो जन्नत तक पहुंचना है, मुझे अपने नबी तक पहुंचना है, लिहाजा अपनी सारी जिंदगी इसी कोशिश में लगाता है, अपनी सारी जिंदगी इसी कोशिश में खपत है।